आप सभी स्टूडेंट जो जीडीसी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं और जिनका एग्ज़ाम 28 अप्रैल को है, आज मैं उनके लिए ये एक स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ आज के टेस्ट के स्पेशल टेस्ट परफॉर्मेंस पर। ठीक है, तो जहाँ पर कि आपको मैंने दो तरह का पैसे उपलब्ध करवाया है। आज एक करवाया था 1500 स्टॉक का और दूसरा करवाया हूँ मैंने 1600 स्टॉक का। तो आपको जो है ना, आपका जो आपने परफॉर्मेंस दिया उस परफॉर्मेंस के आधार पे मैं ये रिजल्ट का एनालिसिस अभी कर रहा हूँ कि कैसा आपका परफॉर्म रहा और आपको क्या करना चाहिए। जैसे ये सबसे पहला स्टूडेंट है सुबीर घोष फ्रॉम बंस पानी। इन्होंने 3492 नंबर टेस्ट दिया। इन्होंने 1600 स्टॉक मारा, 320 का वर्ड हुआ और इनका टोटल टाइप पीरियड 0 था, जो कि ये बहुत बड़ा बात है कि 0 एरर लाना। मतलब कि मैं कह नहीं सकता कि आपका कितना बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है और इतना स्पेशल प्रेशर में, और इस प्रेशर को अगर आप किल कर रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है और आपका टाइपिंग बहुत ही अच्छा जाएगा। ये मेरा सजेशन आपको। उसके बाद आइए, ये सैन 200 करके एक नाम दिया है, ये गया का स्टूडेंट है। इनका जो परफॉर्मेंस है, इन्होंने 1600 स्टॉक मारा है, 320 वर्ड था, 3 ईरर इन्होंने किया। तो 3 ईरर नॉमिनल है और रेलवे ने इन्हें 16 ईरर माफ़ किया, तो भी इनका स्पीड 32 का आया। तो ये बहुत ही अच्छा है और बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। ठीक है, बस इसी प्रकार से अपना परफॉर्मेंस आप एग्जाम हॉल में भी दे के निकलिएगा। ठीक है। निरंजन कुमार, ये हैं शास्त्री नगर औरंगाबाद। इन्होंने भी 1600 स्टॉक पूरा कवर किया है और इन्होंने 4 ईरर दिया है। ठीक है, तो 4 ईरर कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत ही अच्छा है, बहुत बढ़िया है आपका निरंजन। इसी प्रकार से आप अगर इस प्रेशर को यहाँ पे क्लियर कर रहे हैं तो एग्जाम हॉल में भी आपका और अच्छा होगा। एक है ये सुजीत कुमार, इन्होंने अभी मुझसे बात किया कि सर क्या मैं रिपीट करके चेक कर लूँ क्या। तो देखिए सुजीत, आपका जो मेरा जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे आपका जो 1600 आपने अगर टाइप किया था तो वहाँ पे आपका 7 ईरर है। तो यानी कि 1600 में 7 ईरर बहुत ही बढ़िया है आपका, और आपने टारगेट बनाकर देखा कि रिपीट करके आप कितना मार सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है कि आपने बहुत अच्छा इसमें अपना परफॉर्म किया है। बस इसी प्रकार से एग्जामिनेशन हॉल में अपना बेस्ट दीजिएगा। और सभी लोग को मैं यही कहूँगा कि सबसे पहले जो मैंने पैसेज, जो वहाँ पे आपको पैसेज मिलता है उसको पूरा कवर करना है। एनी हाउ एक एक करेक्टर को, एक एक करेक्टर पर रिजल्ट बन रहा है, एक एक करेक्टर पर रिजल्ट गड़बड़ हो रहा है। 22 अप्रैल का टेस्ट का जो एनालिसिस मैंने देखा है बहुत ही मायने रखता है टेस्ट का ये स्टॉक। उसके बाद आइए रंजीत कुमार, ये है मालचना खड़गपुर। इन्होंने 1596 स्टॉक मारा है। ठीक है, तो 1596 मारा, तो यानी कि आपने 1600 जो मैंने दिया था वहाँ पे आपको 4 स्टॉक मिस किया। तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना है कि एग्जामिनेशन हॉल में जो आपको उपलब्ध कराए जाएंगे 1500 स्टॉक, तो वो 1500 जो स्टॉक है उसको बहुत ही बारीकी से मारना है, उसमें किसी तरह का कोई कमी नहीं होना चाहिए। अब 1500 स्टॉक जब कवर हो जाए तभी आप सोचिएगा रीटाइप के लिए, चाहे इसके लिए आपको 9 मिनट 9.5 मिनट क्यों नहीं लग जाए। फर्स्ट ट्राई 1500 स्टॉक। ठीक है रंजीत कुमार। अब आइए, एक नाम है अमित कुमार, ये है केंद्र पोसी। इन्होंने 1600 स्टॉक मारा है और 14 ईरर है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि आप बॉर्डर लाइन पे जाकर बैठे हुए हैं। 2 ईरर और ज़्यादा होता तो रिबेट के बराबर हो जाते। आपको 16 ईरर का रिबेट मिला है, तब भी आप 32 के स्पीड में हैं, बहुत अच्छा है। उसके बाद है दीपक कुमार सिंह, ये हैं सलोनी लिलुआ। ठीक है, इन्होंने 1599 स्टॉक मारा है, आपका एक स्टॉक घटा है। तो ध्यान रखना है कि एग्जामिनेशन हॉल में जो आपको 1500 स्टॉक मिलेंगे वो 1500 पहले होना चाहिए, चाहे उसके लिए आपका 9 मिनट क्यों नहीं चला जाए, 9.5 मिनट चला जाए, पर फर्स्ट ट्राई 1500 स्टॉक। गलती 15 से नीचे लाइए। ये देखिए आपको गलती क्या है ना, 15 और 16 देख रहे हैं, एकदम बॉर्डर लाइन पे आपका गलती है, गलती को कंट्रोल करना है। ठीक है। उसके बाद है राजेश कुमार, ये फतेहपुर गया से। इन्होंने भी 1594 स्टॉक मारा है। तो जो रेलवे आपको 1500 स्टॉक देगी, यानी कि रिपीट करने का क्षमता आप में है, पर पहला ट्राई होना चाहिए कि 1500 स्टॉक आपको बेस्ट एक्यूरेसी में लाना है। क्योंकि आपका देखिए 20 गलती है, तो 20 गलती अगर आप कर रहे हैं तो आपका देखिए आरआरबी एनटीपीसी मोड ट्राई में चले गए। तो ये आपको मैं एक डेमो दिया जो कि हूबहू यही प्रॉब्लम सभी स्टूडेंट ने फेल किया है 22 अप्रैल के टेस्ट में। तो आपको ध्यान देना है कि पहला ट्राई जो हो 1500 स्टॉक का, वो गलती 15 से नीचे आना चाहिए, 10, 11, 12, 13 तक चलेगा। ठीक है। राजेश कुमार थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा अपने टेस्ट में, बहुत ही मायने रखता है, एकदम पूरा पावर लगा के टेस्ट दीजिए। प्रदीप कुमार, ये है बेगूसराय बिहार से। इन्होंने 1599 स्टॉक मारा है। देखिए आपका गलती 21 हो गया। तो 21 गलती होने का मतलब है कि आपका टारगेट से आप ऊपर जा रहे हैं। तो पहला ट्राई होगा प्रदीप की 1500 जो आपको स्टॉक मिलेंगे उसको आपको बहुत बढ़िया से पूरा टाइम कंज्यूम करके 15 ईरर से नीचे लाना है, 10 ईरर, 11 ईरर, 12 ईरर। ठीक है, उससे ज़्यादा मत जाने दीजिएगा, नहीं तो परेशानी होगी। प्रदीप
कुमार बेगूसराय 1500 स्टॉक सबसे पहले, उसके बाद रिपीट का सोचिएगा। अगर 1500 स्टॉक बढ़िया से हो जाए तो रिपीट करना है, उसके पहले सोचिएगा नहीं। ये निरंजन कुमार, इन्होंने 3491 नंबर जो टेस्ट दिया, 1500 स्टॉक इन्होंने मारा, बहुत बढ़िया है। 2 इरर, बहुत सुंदर। इसी प्रकार से आपको एग्जामिनेशन हॉल में करना है, ऐसे स्टूडेंट ही अपना एनडीपीसी का टेस्ट निकाल सकते हैं। ठीक है निरंजन, बहुत बढ़िया है। उसके बाद आइए ये सुबीर घोष, इन्होंने भी 1500 स्टॉक मारा है, 300 वर्ड कवर किया, 3 इरर है। रेलवे ने 15 इरर माफ किया है, तब भी इनका इरर जो है 0 है, 30 का स्पीड है, बहुत बढ़िया है। ये आइए अब रंजन मंडल, इन्होंने ये मेदिनीपुर के हैं, पश्चिमी मेदिनीपुर, इन्होंने एनडीपीसी के लिंक से ट्राई किया है, 1845 स्टॉक मारा है, इरर आपका 1600 के एवरेज में 3 इरर है, तो बहुत अच्छा है। ठीक है, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से मारिए और अपना टेस्ट को कवर कीजिए। ठीक है, तो ट्राई करना है, पहला 1500 स्टॉक एकदम बेस्ट एक्यूरेसी, उसके बाद फिर जितना टाइम बचे 1 मिनट 2 मिनट अपना रिपीट कर लीजिएगा। उसके बाद आइए आनंद कुमार नायक, ये इन्होंने 1497 स्टॉक मारा। देख लीजिए आनंद कुमार, आपको क्या है कि 1500 आपको कवर करना है। ठीक है, 1500 जब तक कवर नहीं करेंगे, आपका ये 30 स्पीड जो है ना, ये 29 पॉइंट समथिंग में है, और आप देखिए आरआरबी एनटीपीसी मोड ट्राई में बैठे हुए हैं। ठीक है, ये ओवरऑल में 30 दिखा रहा है, जो कि आपके लिए नहीं हो पाएगा, आपको 1500 एनी हाउ करना पड़ेगा। ठीक है, ध्यान देना है। गलती आपका बहुत सुंदर है कि आप मात्र 5 गलती किए हैं। एक वर्ड ही एंटर कर दीजिए, एक वर्ड को इंसर्ट कर दीजिए, पर 1500 स्टॉक से ऊपर चले जाइए, गलती करके भी ऊपर जाइए, आपका काम करेगा। उसके बाद आइए सुबो एम, ये है कोलकाता से, इन्होंने 1500 स्टॉक मारा है, 300 का वर्ड कवर किया, 5 इरर मात्र है, 15 इरर रिवेट किया, 30 का आपका स्पीड आया, बहुत बढ़िया है। उसी प्रकार से नागेंद्र कुमार वंशपानी, इन्होंने भी 1500 स्टॉक को कवर किया, 300 का वर्ड बना, 6 इरर है, 30 का स्पीड आएगा ही आएगा, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से आपको टेस्ट देना है और अपना टेस्ट निकालना है। ठीक है, अब आइए उसके बाद है ये प्रदीप कुमार फ्रॉम बेगूसराय, 1497 स्टॉक। ये प्रदीप, मैंने पहले भी आपको सेशन दिया, अभी फिर दे रहा हूँ, अपना टारगेट कवर कीजिए कि आपको 1500 स्टॉक टच होना चाहिए, नहीं तो ये आरआरबी एनटीपीसी मोड ट्राई में चले जाएंगे। ठीक है, ध्यान देना है, पहला ट्राई 1500 स्टॉक एनी हाउ कवर करना है, उसके बाद कुछ सोचिएगा। सुजीत कुमार फ्रॉम कमालपुर, 1500 स्टॉक किया, 300 वर्ड कन्वर्ट हुआ, 8 इरर आपने किया, 15 इरर आपको रिवेट किया, रिवेट आफ्टर 0 इरर है, 30 का स्पीड आया और आप एनडीपीसी पास कर गए। यही चीज़ आपका वहाँ एग्जामिनेशन हॉल में भी होगा, बहुत बढ़िया है। दीपक कुमार गुप्ता फ्रॉम रांची, 1498 स्टॉक है। देखिए 2 स्टॉक के चलते आपका काम गड़बड़ हो सकता है, आप 29 समथिंग में चले जाएंगे और आरआरबी एनटीपीसी मोड ट्राई में रह जाएंगे। तो थोड़ा सा अपना ताकत लगाइए, 1-2 वर्ड गलत हो जाए, पर ये 1500 से ऊपर जाना चाहिए। 1-2 वर्ड गलत भी होगा तो तब भी 10-12 15 इरर आपको माफ है, तो ये चीज़ को ध्यान देना है और इसको और बढ़िया करना है। ठीक है, दीपक कुमार गुप्ता। इंद्रजीत महतो फ्रॉम धनबाद, देखिए 3 स्टॉक से आप पीछे हैं, तो आपको क्या है कि ऐसा एग्जामिनेशन हॉल में हो चुका है। 22 अप्रैल का जो टेस्ट हुआ था उसमें यही प्रॉब्लम अधिकतर स्टूडेंट के साथ हुआ है, तो ऐसा प्रॉब्लम होने से दिक्कत होगा, आप 8 गलती करके भी पास नहीं कर पाएंगे अगर 1500 का स्टॉक में आप अच्छा से बना नहीं पाते हैं। तो ठीक है, ध्यान देना है अपने स्टॉक पे और अपना टाइपिंग करने के दौरान फुल टाइम कंज्यूम कीजिए। ये आप लोगों को सजेशन है, मिस्टर दीपक कुमार गुप्ता और इंद्रजीत महतो, फुल टाइम कंज्यूम करना है अपना, चाहे 9 मिनट क्यों नहीं लग जाए, 9.5 मिनट लग जाए, और 1500 स्टॉक को टच कीजिए। ठीक है, उसके बाद आइए ये है लवीन माजी, ये है 1500 स्टॉक किया, 309 इरर, आप देखिए पास में आपका रिजल्ट बनेगा। तो यही चीज़ चाहिए कि ऐसा टाइप करना है कि आपका ये ग्रॉस 30 के ऊपर चला गया, 30 पे है, 9 इरर है, 15 इरर से कम हुआ है, माइनस करेंगे 30 ही आएगा, तो आप पास हैं। उसके बाद ये है रंजीत कुमार फ्रॉम खड़गपुर, इन्होंने 1500, 300, 10 इरर, बहुत बढ़िया है, 30 का आया स्पीड, पास कर गए। अब ये राजेश कुमार फतेहपुर गया है, इन्होंने 1530 स्टॉक मारा, देखिए 1530 स्टॉक मारा है, तो थोड़ा सा देखिए यहाँ पे कन्फ्यूजन कि आपने 1530 स्टॉक मारा है, तो 10 गलती आपका यहाँ पे कवर कर रहा है, 2-4-5 गलती आपका और बढ़ गया होगा, आप वहाँ पे एक्स्ट्रा वर्ड लेके गए हैं, या एनडीपीसी लिंक से अगर ट्रैक किए होंगे तो ठीक है, कोई बात नहीं, बढ़िया ही होगा और अच्छा होगा। तो ठीक है, ध्यान देना है कि ज़्यादा भी एडिशनल नहीं जाए और ज़्यादा भी प्रॉब्लम नहीं हो, इसको एकदम केयर कीजिएगा। पिंटू कुमार मिर्जापुर नवादा, 1500 स्टॉक आपने किया, 300 का 10 का आपका इरर है, 30 का स्पीड आया और आप पास कर गए। ठीक है, बस इसी प्रकार से पिंटू मारना है और अपना बेस्ट देना है एग्जामिनेशन हॉल में, और अच्छा जाएगा। अब आइए ये है फिर अमित कुमार केंद्रपोशी, 1500 स्टॉक किया, 300 का 11 इरर किया है, 30 का स्पीड आया, बहुत बढ़िया है अमित। इसी प्रकार से कीजिए और इरर को और कंट्रोल कीजिए। ठीक है, 10 मिनट फुल कंज्यूम करना है और इरर को कंट्रोल में रखना है। दीपक कुमार सिंह, 1500 का इन्होंने स्टॉक किया, 13 इरर है,
15 रेलवे ने माफ़ किया, एरर हो गया 0, 30 का स्पीड आ गया आपका और आप एनटीपीसी पास कर जाएंगे। तो इसी प्रकार से आपको एग्जामिनेशन हॉल में भी इसी प्रेशर को किल करना है, क्योंकि ये जो प्रेशर है इस प्रेशर को ख़त्म करना आपको तभी होगा जब आप लगातार टेस्ट देते रहेंगे, और आप टेस्ट दे भी रहे हैं, बहुत अच्छा है, इसी प्रकार से करिए। उसके बाद ये विकास सरदार फ्रॉम वेस्ट बंगाल परगना, 1500 का स्टॉक है, 300 वर्ड आपने किया, 14 का आपका एरर है, बॉर्डर लाइन पे आपका एरर है, तो थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। ऐसे तो आप पास ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि रेलवे आपको 15 एरर माफ़ कर रहा है और आपका 14 है, तो आपका ओवरऑल रिजल्ट अच्छा है, पर और बढ़िया कीजिए और एरर को और कंट्रोल कीजिए विकास सरदार। अब ये चंदन कुमार, इन्होंने भी 1500 का किया, 300 का वर्ड बना और 14 एरर आपका है, ये जमशेदपुर झारखंड से हैं और इनको 15 एरर का माफ़ हुआ था और 30 का स्पीड इन्होंने भी लाया। तो क्या कि ये सब जो प्रोसेस जो है बॉर्डर लाइन पे सिलेक्शन है कि 14 एरर आपको आ गया और 15 एरर माफ़ी है, एक एरर पे आपको ऊपर नीचे खेला हो रहा है, ठीक है ना, तो थोड़ा सा ध्यान देना है और बढ़िया करना है। ये है आकाश सेन फ्रॉम रांची, इन्होंने भी 1500 का स्टॉक किया, 300 वर्ड बना, 15 एरर देख रहे हैं, मतलब कि रेलवे ने जितना माफ़ किया उतना ही आपका टाइपिंग का एरर है, और आप बॉर्डर लाइन इसको बोलता है कि एकदम फुल्ली बॉर्डर लाइन पे सिलेक्शन होना, 30 का स्पीड आया, देख रहे हैं, यही चीज़ है। इस चीज़ को बहुत ही ध्यान से आकाश सेन, क्योंकि आप बॉर्डर लाइन पे आपको सिलेक्शन हो रहा है, तो थोड़ा सा और बढ़िया कीजिए। जीतन साव, ये 1490 स्टॉक किए, देखिए 17 एरर हो गया। तो जीतन एनी हाउ किसी भी कीमत पे आपको 1500 स्टॉक टच करना पड़ेगा, एनी हाउ किसी के, अगर रिजल्ट को निकालना है तो आपको स्टॉक को बढ़ाना पड़ेगा, 1500 आपको टच करना होगा एनी हाउ, गलती को 15 से नीचे लाना होगा, नहीं तो 28 का स्पीड बनेगा और आप फेल कर जाएंगे। ठीक है जितेंद्र, बहुत और मेहनत कीजिए, मेहनत करने में कमी नहीं करना है। उसके बाद ये रविंद्र नागी फ्रॉम जमशेदपुर, इन्होंने 2006 स्टॉक मारा है और देखिए आप 1600 में आपको 19 एरर है, ध्यान दीजिए रविंद्र, ठीक है, 19 एरर 1600 में है। आप भले ही ज़्यादा स्टॉक मार करके पास कर रहे हैं, ठीक है, हो सकता है पास भी कर जाएंगे, पर मैं ये देख रहा हूँ कि आपको 1600 जो मैंने आपको दिया है, मतलब 1500 का स्टॉक दिया है, 1500 में आपको 19 एरर है, तो ध्यान दीजिएगा, आपका गलती पे आपको बहुत ज़रूरी है। उसके बाद है मृत्युंजय कुमार, 1477 स्टॉक, 21 एरर, ध्यान देना है, और क्योंकि 23 स्पीड से आपका काम नहीं बनेगा मृत्युंजय कुमार, और बढ़िया से मारिए और मतलब की तैयारी कीजिए कि गलती जो है ना 15 से नीचे आए, तब ना आप रिपीट करेंगे, और आपको मान लें कि कुछ अगर वर्ड एक्स्ट्रा होता है, अगर वो रिपीट में अच्छा होगा तो आपका रिजल्ट बनेगा, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा बढ़िया से। उपेंद्र कुमार फ्रॉम बिहार सासाराम, 2005 स्टॉक, देखिए 22 गलती है, ध्यान देना है कि आपको मैंने 1500 स्टॉक दिया, 1500 स्टॉक में आपका 22 एरर है, आप भले ही एनटीपीसी के लिंक में जा रहे हैं, रीटाइप मार रहे हैं, पर रीटाइप का कोई वैल्यू नहीं मिलेगा। जिस आदमी का 1500 में 22 गलती होगा वो 2000 में 30 गलती कर दिया होगा, क्योंकि मेरा सॉफ्टवेयर है वो जो 1600 पे ही सारा चीज़ को कैलकुलेट करता है। तो आपको ध्यान देना है, रीटाइप कोई मायने नहीं रखता है, मायने रखता है आपको 1500 में 15 एरर, ठीक है। उपेंद्र कुमार आगे से ध्यान दीजिए। रिंकू कुमार, यह पुंडाग रेलवे स्टेशन, 1488 स्टॉक, 32 गलती, और ध्यान देना होगा 1500 ही स्टॉक को आप लोग टारगेट कीजिए, जिनका भी 1470, 77, 97, 90 आ रहा है, आप लोग 1500 को टारगेट कीजिए और 15 एरर पे आइए, तभी आपका काम बनेगा। उसके बाद है मानस हाजरा, 1457 स्टॉक, 44 एरर, देख रहे हैं, इतना ज़्यादा गलती होगा तो कैसे काम बनेगा आपका। देखिए स्पीड ओवरऑल 0 चला गया, क्योंकि गलती इतना आपका है, वो आपको कंट्रोल करेगा नहीं। अब आइए आज का बेस्ट स्टूडेंट, ये हैं जो इन्होंने की गलती 0 किया। पहला है कुलदीप फ्रॉम रांची, 0 एरर, बहुत बढ़िया है। फिर है नाजिर हुसैन, ये है फ्रॉम टैंगड़ा, इन्होंने भी 0 एरर किया है। फिर सन, ये गया से हैं, इन्होंने भी 0 एरर किया। फिर कुलदीप रांची ने 0 एरर लाया। ये मेहनत का फल है जो 0 एरर आ रहा है। 0 एरर लाना आसान नहीं है, बहुत बड़ा बात है, और बहुत मुश्किल से 0 एरर आता है। अब आइए सुबीर घोष फ्रॉम बंसपानी, 0 एरर, बहुत बढ़िया, एकदम फुल्ली स्टॉक, देख रहे थे 1600 स्टॉक, 320, 0 एरर। उसके बाद फिर है ये आदर्श समरिया फ्रॉम राजस्थान, 1616 स्टॉक है, 0 एरर तो हैं, पर आप क्या है रीटाइप किए हैं और अपना स्टॉक बढ़ा लिए, पर ठीक है, बहुत अच्छा है, 0 एरर लाना बहुत बड़ी बात है। फिर कुलदीप रांची 0 एरर, फिर कुलदीप रांची 0, मतलब कि कुलदीप तुम्हारा टाइपिंग बहुत बढ़िया है, अब बहुत अच्छा है, ठीक है ना। सबीर घोष फ्रॉम बंसपानी, आपका भी टाइपिंग बहुत बढ़िया है, आपका 0 एरर देख रहे हैं, 0 एरर बहुत बार आया है। सिकंदर कुमार फ्रॉम झारसुगुड़ा, आपने भी 0 एरर लाया है, ये बहुत बड़ी बात है कि 0 एरर लाना, वो भी एनटीपीसी के टेस्ट में। फिर है कुलदीप रांची, फिर 0 एरर आया, फिर कुलदीप रांची 0 एरर, मतलब कि प्रैक्टिस आपने इतना अच्छा किया है कि 0 एरर का आपके पास लाइन लगा हुआ है,
ये बहुत बड़ा बात है। उसके बाद है अफसर अली कोलकाता, इन्होंने भी 0 एरर लाया, बहुत अच्छा है। फिर है बंसमली दास, ये है बानीपुर हावड़ा, इन्होंने भी 0 एरर लाया। रवि कुमार पानी टंकी एड्रेस दिया है, ठीक है कोई बात नहीं, पर आपका भी 0 एरर है, ठीक है बहुत बढ़िया है। उसके बाद है सिकंदर प्रसाद वर्मा, देवघर झारखंड, 0 एरर। सबीर घोष बंस पानी, 0 एरर। ये है AK प्रधान फ्रॉम CKP यानी कि चकरदरपुर, इन्होंने भी 0 एरर लाया है। तो बहुत अच्छा है, इसी प्रकार से टेस्ट दीजिए और अपना बेस्ट लाइए। तो मेरे को यही कहना है कि आप लोग जो वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में टेस्ट देंगे, आपको अपना बेस्ट बनाना है टाइम के अंदर, क्योंकि टाइमिंग बहुत ही वैल्यू करता है आपके टेस्ट के लिए। आप फुल टाइम कंज्यूम कर लीजिए पर अपना बेस्ट एक्यूरेसी बनाइए, और जितना पैसेज मिलता है उसको तो पहले कवर कीजिए एनी हाउ, कि 1500 अगर दे रहा है तो 1500 में 1500 मेरे को लाना है, गलती 15 के नीचे लाना होगा। उसके बाद अगर 1 मिनट बचता है तो आप उस 1 मिनट को रिपीट कर सकते हैं, क्योंकि आपका एग्जामिनेशन हॉल में रिपीट का इंस्ट्रक्शन दिया है, वो रिपीट देंगे। तो आपको अपना बेस्ट बनाना है, ठीक है ना। और किसी भी तरह का अगर कोई समस्या होता है आप मुझे क्वेरी कीजिए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, और कमेंट जरूर दीजिएगा कि आप कैसा फील कर रहे हैं हमारे RKCP टेस्ट देके, ताकि अगर कुछ इम्प्रूवमेंट करने का हो तो नेक्स्ट टाइम मैं आपका कलीग या आपके दोस्त के लिए हेल्प कर सकूँ। क्योंकि इस बार जो आप टेस्ट देंगे तो दोबारा मुझे नहीं लगता कि आपको हमसे फिर मिलने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मैं इसी बार आपका काम करवा दे रहा हूं कि आप पास में चले जाओगे, ठीक है ना। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद। राधा कृष्णा।